Assalamu alaikum students, how are you? Hope you are fine. In the previous lecture we have read the lesson on destroying books, and today we are going to start with the lesson The Man Who Was a Hospital by Jerome K. Jerome. Well, The Man Who Was a Hospital, it is an example of Jerome's fine humor. In this lesson he exaggerates, but the story is based upon sound observation of human behavior. Many persons with a little knowledge of disease and their symptoms think that they are suffering from such diseases. Well, this is a humorous essay written by Jerome. The writer describes his misadventure in a humorous way. He tells that once he was reading a liver pill circular when he suspected that his liver was out of order. He went to British Museum to study the details about liver disease. He studied the symptoms and he came to know that he was suffering from that disease. He studied further one or two diseases and he was surprised to know that he had those all. Thinking something, he began to read the disease alphabetically. Well, in the whole story, in the whole lesson, the writer is only thinking about his diseases, about how many diseases he is having in his body, or what were the small ailments with which he was suffering with. Let us read from the book the text of the story. It was my liver that was out of order. I knew it was my liver that was out of order because I had just been reading patent liver pill circular, in which were detailed the various symptoms by which a man could tell when his liver was out of order. I had them all. बड़ी सिंपल सी बात है कि उसका जो लिवर था, उसका जो जिगर था, वो काम नहीं कर रहा था. और जब वो काम नहीं कर रहा था तो उसके बारे में एक इश्तहार पढ़ रहा था, और उस इश्तहार के बारे में उसके ऊपर लिखा हुआ था, कुछ सिम्टम्स लिखे हुए थे, अलामात लिखी हुई थी कि जिनको देखकर एक आदमी ये कह सकता था कि उसका भी जिगर काम नहीं कर रहा. और राइटर जॉन्स है, व्हेन ही रेड देम ऑल, तो उसको ये पता चला कि उसके अंदर तो तमाम की तमाम अलामतें मौजूद हैं. और उसके बाद, इट इज़ अ मोस्ट एक्स्ट्राऑर्डिनरी थिंग बट आई नेवर रीड अ पेटेंट मेडिसिन एडवर्टीजमेंट विदाउट बीइंग इम्पेल्ड टू द कंक्लूजन दैट आई एम सफरिंग फ्रॉम द पर्टिकुलर डिजीज दे आर इन डेल्ट विद इन इट्स मोस्ट विरुलेंट फॉर्म. The diagnosis seems in every case to correspond exactly with all the sensations that I have ever felt. Once again, the writer is telling us that whenever he is reading any kind of advertisement about any of the disease, he always thinks that he is suffering from the disease in a very serious condition. In the next paragraph, I remember going to the British Museum one day to read up the treatment for some slight ailment of which I had a touch, hay fever, I fancy it was. I got down the book and read all I came to read. And then, in an unthinking moment, I idly turned the leaves and began to indolently study diseases generally. I forget which was the first distemper I plunged into, some fearful devastating scourge, I know, and before I had glanced half down the list of premonitory symptoms, it was borne in upon me that I had fairly got it. Writer अपना एक experience share कर रहा है जिसमें वो British Museum में गया, उसको थोड़ा सा बुखार था जिसके बारे में वो जानना चाहता था. Well, इसकी ये रूटीन थी कि ये बजाय डॉक्टर के पास जाने के ना इश्तहारात देखा करता था, या मेडिकल की जो किताबें होती थीं उनको देखा करता था, और उन किताबों के अंदर जो बीमारियों की अलामत बताई गई थी, एक होती हैं प्री मॉनिटरी सिम्टम्स और एक होते हैं वो सिम्टम्स जो बीमारी आपको लग जाती है तो उसके अंदर मौजूद होते हैं, वो दोनों ही सिम्टम्स पढ़ा करता था. और उसके बाद उसको ऐसे लगता था कि तमाम के तमाम जो अलामत हैं, इब्तदाई भी और बाद की भी,
वो यही सोचता था कि वो सब कुछ मेरे अंदर मौजूद है। इसी तरह से जब वो वहाँ ब्रिटिश म्यूज़ियम गया तो वहाँ पर उसने जब एक किताब ली और उसको उसने जब पढ़ना शुरू किया तो उसको ऐसा लगा कि वो सारी बीमारी उसके अंदर मौजूद है। उसके बाद वो ऐसे ही फारिग बैठा हुआ था और ही टर्न द पेजेस, उसने पेज उलटने पुलटने शुरू कर दिए और जब पेज पलटने लगा तो उसके अंदर उसने बाकी जो बीमारियां सामने आती गई उनके बारे में भी पढ़ता गया। और उसके बाद वो कहता है मुझे याद नहीं है कि कौन सी पहली बीमारी थी जो कि मेरे अंदर पाई गई, क्योंकि जब वो आधी से ज़्यादा जो लिस्ट थी उनके पढ़ता था अलामत की तो उसको ये पता चलता था कि उसके अंदर वो सारी की सारी बीमारियाँ मौजूद हैं। आगे वो क्या कहता है, I sat for a while frozen with horror and then in the listlessness of despair I again turned over the pages. I came to typhoid fever, read the symptoms, discovered that I had typhoid fever, must have had it for months without knowing it, wondered what else I had got, turned up St. Vitus dance, found as I expected that I had that too. Began to get interested in my case and determined to sift it to the bottom and so started alphabetically. Read up again and learned that I was sickening for it and that the acute stage would commence in about another fortnight. Well, in the whole paragraph, he is telling us about different diseases when he started to read them. He was firstly feeling very desperate about having these diseases, and when he was turning over the pages and just reading the diseases, all the diseases were found in him. Then he decided that I should sit here and then I should start the book alphabetically. Alphabetically का क्या मतलब होता है, जिस तरह हमारे अल्फ़ाबेट्स हैं ए बी सी डी, इसी तरह से किताब के अंदर जो बीमारियां लिखी हैं ना, पहले सारी ए वाली बीमारियां आएंगी, फिर बी वाली आएंगी, फिर सी वाली आएंगी, इसी तरह जितने भी जेड तक जी तक हमारे जो अल्फ़ाबेट्स हैं उन तमाम की बीमारियां अल्फ़ाबेटिकल एक ऑर्डर में हमें दी गई होंगी। तो उसने ये सोचा कि क्योंकि मेरे अंदर तमाम बीमारियाँ हैं तो मैं भी ऐसा करता हूँ कि इनको पूरा ए से लेकर जी तक पूरी बुक को पढ़ता हूँ। और उसके बाद बहुत सी बीमारियां थी, उसके अंदर टाइफाइड फीवर भी था, उसके अंदर सेंट वाइटस डांस भी था, उसके अंदर ब्राइट्स डिजीज़ भी थी, उसके अंदर कॉलरा भी था, उसके अंदर डिप्थेरिया भी था, और उसको बहुत ही बहुत अपने अंदर ना दिलचस्पी पैदा हो गई, इंटरेस्ट लेना शुरू हो गया कि कौन कौन सी डिजीज़ हैं जो मेरे अंदर मौजूद होंगी। ब्राइट्स डिजीज़ आई वॉज रिलीव टू फाइंड आई हैड ओनली ना modified form and so far as that was concerned I might live for years. Cholera I had with severe complications and diphtheria seemed to have been born with. I plodded conscientiously through the 26 letters and the only malady I could conclude I had not got was housemaid's knee. Now you must be remembering ki aapko MCQs mein bhi aa sakti hai baat के वाहिद बीमारी जो पूरे 26 लेटर्स उसने ए से लेके जी तक पढ़े हैं उसके अंदर एक बीमारी ऐसी है जो कि उसको नहीं थी और वो बीमारी है हाउसमेट्स ने की। इसको आपने याद रखना है, आपको क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं कि कौन सी बीमारी थी जो राइटर के अंदर मौजूद नहीं थी, तो इसको काइंडली याद रखें, इसको बहुत अच्छे तरीके से याद करना है आपने कि हाउसमेट्स ने जो उनसी है वो उसके अंदर मौजूद नहीं थी। उसके बाद उसने क्या सोचा, I felt rather hurt about this at first. It seemed somehow to be a sort of slight. Why had not I got housemaidney? Why this invidious reservation? After a while, however, less grasping feeling prevailed. I reflected that I had every other known malady in the pharmacology, and I know less selfish. I grew less selfish and determined to do without housemaidney. Gout. In its most malignant stage it would appear had seized me without my being aware of it. Okay, उसने कहा कि सबसे पहले तो मुझे बहुत ही इंसल्ट फील हुई, और वो इंसल्ट उसको क्यों फील हुई कि उसने ये सोचा कि ऑल द डिजीज़ आर देयर इन मी, देन वाई नॉट हाउसमेट्स नहीं। लेकिन फिर उसके बाद वो कहता है कि थोड़ी देर के बाद जो मेरी कंडीशन थी, जो मेरी फीलिंग थी, वो मैंने सेल्फिश होकर ही सोचा, और उसके बाद मैंने ये सोचा कि तमाम की तमाम तो बीमारियां मेरे अंदर मौजूद हैं, और उसने ये सोचा कि मैं हाउसमेट्स नहीं के बग़ैर ही गुजारा कर लूँगा। गाउट बीमारी होती है, गंठिया की बीमारी इसको कहते हैं।
वो कहते हैं ये बीमारी भी मेरे अंदर बहुत ही बुरी फॉर्म में मौजूद थी, बहुत ही सीरियस कंडीशन थी और ऐसा लग रहा था कि इस बीमारी ने मेरे जाने बगैर ही मुझे बहुत अरसे से काबू किया हुआ है। एंड जाइमोसिस आई हैड एविडेंटली बिन सफरिंग फ्रॉम विद फ्रॉम बॉयहुड। और जो जी पे जाके बीमारियां ख़त्म हो रही थी वहाँ पर जाइमोसिस की बीमारी थी और वो उसको ऐसा लग रहा था कि जब वो पैदा हुआ था बचपन से लेके आज तक उसके अंदर ये बीमारी मौजूद रही है। देयर वर नो मोर डिजीज आफ्टर जाइमोसिस, सो आई कंक्लूडेड देयर वाज नथिंग एल्स द मैटर विद मी। और चूँकि जाइमोसिस आखिरी लफ्ज़ था वहाँ का बुक का, आखिरी बीमारी थी, उसके बाद उसके अंदर कोई बीमारियाँ मौजूद नहीं थी, इसलिए उसने ये सोचा कि अब वो उसके साथ मज़ीद कोई भी मसला नहीं है। आई सैट एंड पॉन्डर्ड, आई थॉट वट एन इंटरेस्टिंग केस इट मस्ट बी फ्रॉम अ मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू, वट एन एक्विजिशन आई शुड बी टू अ क्लास, स्टूडेंट्स वुड हैव नो नीड टू वॉक द हॉस्पिटल्स इफ दे हैड मी, आई वॉज अ हॉस्पिटल इन माई सेल्फ, ऑल दे नीड टू डू वुड बी टू वॉक अराउंड मी एंड आफ्टर दैट टेक देयर डिप्लोमा। नाउ Another bright thought came into the mind of the writer, और उसने क्या सोचा, he thought के medical point of view से तो मेरा case बहुत ही interesting है। interesting क्यों है, क्योंकि उसको ऐसा लगता था कि आपने देखा होगा medical के जो बच्चे होते हैं जब वो पढ़ रहे होते हैं MBBS के अंदर admission लेते हैं पढ़ते हैं, तो उनको जब कोई भी disease पढ़ाई जाती है तो उसके लिए उनको मतलब example के तौर पर hospitals में लेके जाया जाता है, और वही जो सर्टन डिजीज़ होती हैं उनके पेशेंट्स उनको दिखाए जाते हैं ताकि बच्चों को ये पता चले कि जब वो डॉक्टर बनेंगे तो उनको अभी से ये बताया जाए, दिखाया जाए कि कौन सी डिजीज़ है जिसके अंदर क्या प्रॉब्लम्स बंदे के अंदर नज़र आ सकती हैं। तो उसने भी यही सोचा कि अब जो बच्चे हॉस्पिटल जाया करते थे, स्टूडेंट्स जो पढ़ने वाले थे, अब उनको हॉस्पिटल नहीं जाना पड़ेगा। हॉस्पिटल क्यों नहीं जाना पड़ेगा, क्योंकि वो कहता है कि मेरे अंदर तमाम की तमाम बीमारियां मौजूद हैं, तो जो बच्चे हैं वो मेरे इर्द गिर्द एक राउंड लेंगे और उसके बाद वो अपना डिप्लोमा ले लेंगे। फिर उसने क्या सोचा, देन आई वंडर्ड हाउ लॉन्ग आई हैड टू लिव, उसके जहन में एक नया ख्याल आया कि अब वो ज़िंदा कितना अरसा रहेगा क्योंकि उसके अंदर तो बहुत ज़्यादा बीमारियाँ हैं। आई ट्राइड टू एग्ज़ामिन माई सेल्फ, उसने ये सोचा कि मुझे अपना मुआयना करना चाहिए। आई फेल्ट माई पल्स, आई कुड नॉट एट फर्स्ट फाइंड एनी पल्स एट ऑल, देन ऑल ऑफ सडन इट सीम्ड टू स्टार्ट ऑफ, आई पुल्ड आउट माई वॉच एंड टाइम्ड इट, आई मेड इट 147 टू द मिनट, आई ट्राइड टू फील माई हार्ट, आई कुड नॉट फील माई हार्ट, इट हैड स्टॉप्ड बीटिंग, आई हैव सिंस बिन इंड्यूस्ड टू कम टू द ओपिनियन दैट इट मस्ट हैव बिन देयर ऑल द टाइम एंड मस्ट हैव बिन बीटिंग, बट आई कैन नॉट अकाउंट फॉर इट। उसने सबसे पहले तो अपनी पल्स चेक की और उसको क्या लगा कि देयर वॉज नो पल्स, उसकी पल्स चल नहीं रही थी, और जब उसको अचानक फील हुई तो वो 147 पर मिनट के हिसाब से चल रही थी, मतलब बहुत स्पीड के साथ चल रही थी। और उसके बाद उसने अपने हार्ट को फील किया, लेकिन जब उसने फील किया तो ही फाउंड कि देयर वॉज नो हार्ट, हिज हार्ट हैड स्टॉप्ड बीटिंग। अब उसको ये फील हुआ कि जो इतने अरसे से मेरी सेंसेशन थी, एक फीलिंग थी कि मेरे अंदर एक हार्ट मौजूद है, एक दिल मौजूद है और वो हर वक्त धड़क रहा है, तो वो कहता है अब मैं समझ नहीं आ रहा कि वो मैं क्यों सोचता रहा, क्योंकि अब तो दिल नहीं धड़क रहा मेरा। आई पैटेड माई सेल्फ ऑल ओवर माई फ्रंट फ्रॉम वट आई कॉल माई वेस्ट अप टू माई हेड एंड वेंट अ बिट राउंड ईच साइड एंड अ लिटल वे अप द बैक, बट आई कुड नॉट फील और हेयर एनी थिंग, आई ट्राइड टू लुक एट माई टंग। उसने अपने आप को थपथपाया और उसके बाद उसने अपनी ज़बान देखने की कोशिश की। आई स्टक इट आउट एज फार एज एवर इट वुड गो एंड आई शट वन आई एंड ट्राइड टू एग्जामिन इट विद द अदर। अब उसने जब ज़बान को देखा तो जितना बाहर ला सकता था वो ज़ुबान को बाहर खींच के लाया और उसके बाद एक आँख को बंद कर लिया और दूसरी आँख के साथ अपनी ज़ुबान को देखना शुरू किया। आई कुड ओनली सी द टिप एंड द ओनली थिंग दैट आई कुड गेन फ्रॉम दैट वाज टू फील मोर सर्टन दैट बिफोर आई हैड स्कारलेट फीवर। अब उसको ये भी पता चला कि मुझे बुखार मज़ीद चढ़ा हुआ है। आई हैड वॉक्ड into that reading room a happy healthy man, I crawled out a decrepit wreck, वो कहते हैं कि जब मैं उस ब्रिटिश म्यूज़ियम के अंदर दाखिल हुआ था तो मैं एक बड़ा हेल्दी आदमी था जब गया, लेकिन जब मैं बाहर आया तो मैं एक बुज़दिल आदमी था।
I went to my medical man. He is an old chum of mine and 35, feels my pulse and looks at my tongue and talks about the weather, all for nothing. When I fancy I am ill, so I thought I should do him a good turn by going to him now. उसका एक पुराना दोस्त है 35 साल का, वो डॉक्टर है, तो उसने सोचा कि मैं अपने उस डॉक्टर दोस्त के पास जाऊं. जब मैं उसके पास जाता हूं तो वो मेरी नब्ज़ देखता है, मेरी ज़ुबान देखता है और मौसम के बारे में ऐसे ही फजूल में बात करता है जब मुझे लग रहा होता है मैं बीमार हूं. इसलिए मैं उसके पास चला गया और मैंने ये सोचा कि उसका भला हो जाए. What a doctor wants, I said, is practice. He shall have me. He will get more practice out of me than out of 1700 of your ordinary commonplace patients with only one or two diseases each. So I went straight up and saw him. And he said, well, what's the matter with you? Or... मैं सीधा उसके पास चला गया और उसने मुझसे ये पूछा कि क्या प्रॉब्लम है. आई सेड आई विल नॉट टेक अप योर टाइम डियर बॉय विद टेलिंग यू व्हाट इज़ द मैटर विद मी. लाइफ इज़ ब्रीफ एंड यू माइट पास अवे बिफोर आई हैड फिनिश्ड, बट आई विल टेल यू व्हाट इज़ नॉट द मैटर विद मी. उसने डॉक्टर को अब क्या जाके कहा कि मैं तुम्हारा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा ये बताने में कि मेरे साथ क्या मसला है. लाइफ इज़ ब्रीफ, ज़िंदगी बहुत मुख्तसर है, एंड यू माइट पास अवे बिफ़ोर आई हैड फिनिश्ड. और वो कहता है जब तक मेरी बात ख़त्म होगी तो हो सकता है तुम फोत हो जाओ, बट आई विल टेल यू वट इज़ नॉट द मैटर विद मी. इसलिए मैं तुम्हें ये बताऊँगा कि मेरे साथ क्या मसला नहीं है. आई हैव नॉट गोट हाउस मेट्स नी, वो कहते हैं मुझे हाउस मेट्स नी नहीं है. वाई आई हैव नॉट गॉट हाउस मेट्स नी आई कैन नॉट टेल यू, क्यों नहीं है ये बीमारी मुझे मैं नहीं तुम्हें बता सकता. But the fact remains that I have not got it. लेकिन हकीकत यही है कि मुझे ये बीमारी नहीं है. Everything else, however, I have got. बाकी तमाम बीमारियाँ मेरे अंदर मौजूद हैं. And I told him how I came to discover it all. फिर मैंने उसको ये बताया कि मुझे इन तमाम की तमाम बीमारियों का पता कैसे चला. Then he opened me and looked down me and clutched hold of my wrist and then he hit me over the chest when I wasn't expecting it. A cowardly thing to do, I call it, and immediately afterwards butted me with the side of his head. After that he sat down and wrote a prescription and folded it up and gave it to me and put it in my and I put it in my pocket and went out. उसके बाद जब उसने उसका मुआयना किया, उसका कलाई पकड़ी, उसकी चेस्ट को बट किया, हिट किया थोड़ा सा, और सब कुछ देखने के बाद उसने एक प्रेस्क्रिप्शन लिख के दिया, एक नुस्खा लिख के दिया उसको, और उसको लिया मैंने, तय लगाई और अपनी जेब में डाल के बाहर निकल आया. आई डिड नॉट ओपन इट, मैंने उस नुस्खे को खोल के नहीं पढ़ा. आई टुक इट टू द नियरेस्ट केमिस्ट एंड हैंडेड इट इन, मैं उस नुस्खे को केमिस्ट के पास ले गया और मैंने जाके मैं नुस्खा केमिस्ट को दे दिया. और उसके बाद केमिस्ट ने उसको, द मैन रेड इट एंड देन हैंडेड इट बैक, उस आदमी ने उस नुस्खे को पढ़ा और उसने मुझे वो नुस्खा मेरा वापस कर दिया. ही सेड ही डिडंट कीप इट, और उस आदमी ने क्या कहा कि उसके पास ये सारी चीज़ें मौजूद नहीं हैं. आई सेड यू आर अ केमिस्ट, ही सेड आई एम अ केमिस्ट, इफ़ आई वर अ कोऑपरेटिव स्टोर्स एंड फैमिली होटल कम्बाइंड आई माइट बी एबल टू ओब्लाइज यू. उसने आगे से इसको क्या जवाब दिया कि मैं तो क्योंकि केमिस्ट हूँ, मेरे पास तो सिर्फ दवाई मौजूद होती है, अगर मेरी कोई करियाने की दुकान होती या मैं कोई फैमिली होटल चलाता तो हो सकता है कि मैं आपका मदद कर सकता. बींग ओनली अ केमिस्ट हैम्पर्स मी, लेकिन मेरा जो केमिस्ट होना है वो मुझे रोकता है. आई रेड द प्रिस्क्रिप्शन इट रैन, मैंने जब उसे प्रिस्क्रिप्शन उसने ले ली तो उसके बाद खुद पढ़ी उसने, तो इट रैन इट सेज, उसमें क्या लिखा हुआ था, वन एलवी बीफ स्टीक एवरी सिक्स आवर्स, 10 mile वॉक एवरी मॉर्निंग, बेड एट 11 शार्प एवरी नाइट, एंड डोंट स्टफ योर हेड विद द थिंग्स विद थिंग्स यू डोंट अंडरस्टैंड. एक तो उसने उसको गोश्त खाने का कहा हुआ था हर 6 घंटे के बाद, 10 mile 10 miles उसको एवरी मॉर्निंग वॉक का कहा गया, और डॉक्टर ने कहा कि तुमने 11 बजे रोज़ सो जाना है और अपने सर के अंदर वो तमाम की तमाम चीज़ें अपने दिमाग में घुसाने की कोशिश मत करो जो तुम्हें समझ नहीं आती. ये जो आखिरी बात है ना उसकी, ये उसने बड़ी उसको मतलब समझाने के अंदाज़ में कही हुई है कि मत ऐसी बातों को सोचो जो हम तुम्हें समझ नहीं आती, क्योंकि जब हम कोई ऐसी बात सोचते हैं जो हमारी समझ से बाला तर होती है तो हम अपने आप को भी परेशान करते हैं और दूसरों को भी परेशान करते हैं.
I followed the directions with the happy result, speaking for myself that my life was preserved and is still going on. और वो कहता है कि मैंने डॉक्टर की उन हदायात पर अमल किया और उसका जो नतीजा था वो बहुत अच्छा आया और आज भी मेरी जो ज़िंदगी है वो बच गई है और अभी तक चल रही है. वेल गर्ल्स, ये हमारा लेसन था द मैन हु वाज़ अ हॉस्पिटल. और इसके अंदर बेसिकली फ़नी सा है ये, लेकिन फ़नी होने के साथ साथ राइटर ने हमें इसके अंदर एक सबक भी दिया है कि हम जो अपनी ज़िंदगी के अंदर बहुत सी बेकार बातों को सोचते रहते हैं और जिनकी हमें समझ भी नहीं होती, उनको हम सोचते हैं और उनको सोच के हम अपना भी दिमाग ख़राब कर रहे होते हैं. और जो हमारे इर्द गिर्द के लोग होते हैं, जो हमारे वेल विशर्स होते हैं, हमारे बहुत खैर ख्वाह होते हैं, हम उनके साथ भी बुरा कर रहे होते हैं. इसलिए कि हमें ये समझ नहीं आ रही होती, ख़ुद तो हम समझ नहीं रहे होते और उनको हम समझने नहीं देते, उनको भी हम अपने साथ साथ मुसीबत में मुब्तला कर लेते हैं. इसलिए बेहतर ये है कि जो राइटर की प्रेस्क्रिप्शन है उस पर हम सब भी अमल करें. और राइटर ने जैसे अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाया और पुरसकून तरीके से उसको गुजारना शुरू किया, ऐसे ही हम भी अपनी ज़िंदगियों को पुरसकून तरीके से गुजारें. आज के लिए हमारा यही लेक्चर है. इंशाल्लाह कल के लेक्चर में हम इसके जो क्वेश्चन आंसर्स हैं उनकी रीडिंग करेंगे. अल्लाह हाफिज़.